भाई अंडा मशीन है, इसका काम कराएंगे। इसकी मोटर लगती है, मोटर ख़राब होगी। मोटर में पानी जा रहा है भाई, इसमें पानी जा रहा है भाई। देख एलगी लाग रही ऊपर, एलगी का नट है। खोल के दिखाऊँ, जो रेचेट है। किधर है? हमने किधर होगी? हैं? यूनिट जाम हो रहा था भाई इसका, यूनिट कर दियो के भाई। अभी ड्रम निकाल लिया भाई इसमें, तो ये भी इसमें सील लगवा देंगे। रखें कढ़ाई। ये नहीं मोटर डाल दी भाई, वाटर प्रूफ। यो अर्थिंग का, यो मेन, यो वायुषा, यो उषा। Güzel bir